الرحمن الرحیم السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایجوکیشنل ٹپس کیسے ہیں آپ سب آئی ہوپ سو آپ سب بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے اسٹوڈنٹس آج ہی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی یونٹ نمبر 9 کراٹے پیرٹ اور آج میں آپ کے ساتھ ریسٹ آف دا اسٹوریز شیئر کروں گی جو کہ باقی رہ گئی تھی ہمارے پاس اسٹوری ہم لوگ نے یہاں تک پڑھا تھا کہ ایک جو سمیر کی جو بیوی ہوتی ہے اس کو بہت شوق سارا اس کو بہت شوق ہوتا ہے پیٹ ہونے کا کہ اس کے پاس پیٹ ہوں کیونکہ اس کو جو کہ اس کو کمپنی دے سکیں اور وہ کافی مہینوں سے سمیر کے پیچھے پڑی ہوئی ہوتی ہے کہ مجھے نہیں پتا مجھے کوئی پیٹ لے کے دو ڈاگ یا کیٹ اور پھر سمیر اس کو کہتا ہے کہ ہمارا گھر ہمارا جو فلیٹ ہے وہ 6th فلور پر ہے اور ہمارا جو فلیٹ ہے وہ اس کا بھی نہیں ہے کہ ہم لوگ ڈاگ یا کیٹ کو رکھیں لیکن اب وہ سارا جو ہوتی ہے وہ سمیر کی بات پہ ایگری کر جاتی ہے کہ ہاں ہاں ٹھیک ہے آپ کی بات صحیح ہے لیکن پچھلے ہفتے وہ خود جا کے پیٹ شاپ پہ پہنچ جاتی ہے جبکہ اس نے کہا بھی ہوتا ہے کہ مجھے آپ کی بات سمجھ آ رہی ہے اب آگے دیکھتے ہیں آگے کیا ہوئی ہے اب اس کا پیٹ شاپ جانے کا مقصد کیا تھا وہ دیکھتے ہیں شی ڈیسائڈیڈ دیٹ اف شو کل ناٹ ہیو اے ڈاگ اور اے کیٹ اب اس نے وہ پیٹ شاپ جاتی ہے اس نے یہ ڈیسائڈ کیا ہوتا ہے کہ اگر وہ کتا یا بلی نہیں رکھ سکتی تو شی واز گوئنگ ٹو سی واٹ ایلس دے ہیڈ ان اے شاپ تو وہ دیکھے گی کہ کچھ اور بھی تو ایسا ہو سکتا ہے نا کوئی اور ایسا پیٹ بھی تو ہو سکتا ہے نا جو میں اپنے گھر پہ رکھ سکوں شی ہیڈ ٹو ہیو سم سارٹ آف پیٹ اراؤنڈ وہ ہمیشہ یہ سوچتی ہوتی ہے اور آج بھی وہ یہی سوچ رہی ہوتی ہے کہ اس کے پاس کسی نہ کسی طرح کا پیٹ ہونا چاہیے شی فیلس اے لٹل اونلی کیوں اور وہ کیوں چاہتی ہوتی ہے کہ اس کے پاس پیٹ ہو کیونکہ وہ اپنے آپ کو اکیلا محسوس کرتی ہے اسپیشلی وین آئی ایم ان ہیئر اور اسپیشلی عموماً طور پر اس وقت جب میں آپ لوگوں کے ساتھ یعنی کہ عادل اور بابر کے ساتھ ہوتا ہوں کیونکہ موسٹ آف دا ٹائم کیونکہ میں ان کے ساتھ ہی بہت زیادہ وقت گزارتا ہوں عادل اور بابر کے ساتھ جو کہ دوست کے فرینڈس ہوتے ہیں ٹھیک ہے تو میری بیوی نا پیچھے گھر پہ اپنے آپ کو اکیلا محسوس کرتے ہیں آن تھرسڈے آئی وینٹ ٹو دا سٹی ٹو دا بینک اب میں تھرسڈے والے دن اب شہر گیا بینک کے سلسلے میں مجھے بینک میں کوئی کام تھا آئی ہیڈ سم بزنس ٹو دیئر مجھے کوئی کام تھا ادھر بینک میں سو آئی ڈیسائڈیڈ ٹو فنش مائی ارنز ایٹ دا بینک اور ڈو سم شاپنگ تو میں نے یہ سوچا کہ میں جب اپنا کام بینک جو بینک سے جو مجھے کام ہے نا وہ ختم کر کے پھر میں کچھ شاپنگ کے لیے چلے جاؤں گا آئی نیڈ سیلس فار مائی ریڈیو مجھے اس گھڑی کے مجھے اپنے ریڈیو کے سیلس چاہیے تھے اینڈ ون اینڈ اور ٹو آف دا ادر تھنگ اور کچھ اور خاص چیزیں چاہیے تھیں اینڈ دین گیٹ ہوم بائی دا ایوننگ اور پھر میں گھر چلے جاؤں گا دوپہر کو میں گھر چلے جاؤں گا سارا آن دا ادر ہینڈ ڈڈ ناٹ ٹیل می وٹ ہر پلانس ور جبکہ سارا نے مجھے بتایا نہیں تھا کہ اس کا پلان کیا ہے کہ اس کا پلان یہ ہے کہ وہ بابر وہ پیٹ شاپ پہ جائے گی آئی فاؤنڈ آؤٹ لیٹر دیٹ شی اینڈڈ اپ ان اے اسٹرینج لٹل پیٹ شاپ بعد میں مجھے پتا چلا کہ وہ ایک پیٹ شاپ پہ گئی ہے شی واک ان ٹو اے شاپ وہ شاپ پہ گئی اٹ واز واز دا فرسٹ ٹائم شی ہیڈ بین دیئر یہ پہلی مرتبہ تھا کہ وہ پیٹ شاپ پہ گئی تھی اینڈ میٹ اے پلیزنٹ شاپ اسسٹنٹ کا مطلب پتا ہے جو دکاندار ہوتا ہے اس کو ہم لوگ شاپ اسسٹنٹ یا شاپ کیپر بھی کہتے ہوتے ہیں اور جو اس پیٹ شاپ کا جو مالک تھا جو شاپ کیپر تھا وہ کافی اچھا تھا اس کی کافی اچھی طرح سے اس کی مدد کر رہا تھا سارا کی ایک پیٹ سلیکٹ کرنے میں سارا ایکسپلینڈ ہر پرابلمس ٹو اے ینگ مین سارا نے اس شاپ کیپر کے ساتھ اپنی ساری پرابلمس شیئر کی کہ میں ڈاگ نہیں رکھ سکتی میں کیٹ نہیں رکھ سکتی کیونکہ ہمارا گھر اوپر ہے ٹاپ 6th فلور پر ہے اور وہاں پر ان کو ایسے جانوروں کو ایسے پیٹس کو نہیں رکھ جا سکتا ہی لسن اٹینٹیولی وہ کافی غور سے سارا کی ساری باتیں سن رہا تھا اینڈ سجیسٹڈ شی مائٹ لائک ٹو بائی اے پیرٹ اور اس نے پھر اس کی ساری پرابلم سننے کے بعد اس نے کہا کہ آپ کو چاہیے کہ آپ پھر ایک پیرٹ کو رکھ لیں اپنے پاس آپ اپنے پیرٹ کو بائے کر لیں پیرٹ سیٹ سارا ان اسٹانش سارا نے حیران انداز سے کہا ایک پیرٹ ایک طوطا وٹ کمفرٹ کین آئی گیٹ فرام اے پیرٹ میں کس طرح سے اس کے ساتھ کمفرٹیبل رہ سکتی ہوں آئی کانٹ اسٹروک اٹ میں اس سے باتیں نہیں کر سکتی آئی اور پلے وتھ اٹ نہ اس کے ساتھ میں کھیل سکتی ہوں آئی کل ناٹ کروڈل اٹ اور یہاں تک کہ میں تو اس کے ساتھ اس کو گھمانے بھی نہیں لے کے جا سکتی نہ اس کو اٹھا سکتی ہوں اور نہ اس کو ہاتھ لگا سکتی ہوں سارے کچھ پیرٹ کے اندر میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتی اس کے ساتھ دا ینگ مین اسپوک اپ امیڈیٹلی اب فوراً کے فوراً جو شاپ کیپر تھا اس نے فوراً کے فوراً بولا میڈم آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ اینی کائنڈ آف آرڈینری پیرٹ
देखिए मैम, अब मैं किसी भी तरह के आम ताम तोते की बात नहीं कर रहा। फिर ही एक्सप्लेन, उसने आगे एक्सप्लेन किया, द पैरट आई हैव इन माइंड विल गिव यू आवर्स टू अज्यूमिन। द पैरट आई हैव फॉर द सेल इज यूनिक, इट इज़ ओनली द कराटे पैरट इन द कंट्री। अब उसने कहा, जो शॉपकीपर था उसने कहा कि मैं कोई आम ताम तोते की बात नहीं कर रहा, ये तो ऐसा तोता मैं आपको दूंगा जो कि आपके साथ वक्त भी बिताएगा, आपको आपका दिल भी बहलाएगा, और सारे आप जो जो काम करना चाहती हो इसके साथ वो सारे आपके साथ वो करेगा। ये एक बहुत ही मुनफरद तरह का पैरट है, इट इज़ ओनली कराटे पैरट इन द कंट्री, और ये वाहिद कराटे पैरट है जो कि इस मुल्क में है। माई वाइफ वॉज वेरी अज्यूम्ड बट शी इज़ क्यूरियस एज वेल। मेरी जो बीवी थी, आगे वो स्मित कह रहा है, मेरी जो बीवी थी वो काफ़ी हैरान भी हुई और वो काफ़ी उतावली भी हुई, वो काफ़ी बेचैन भी हुई कि उसको देखने के लिए वो कैसा पैरट है। शी हैड नेवर नेवर एवर हीर्ड ऑफ द कराटे पैरट, उसने आज से पहले कभी कराटे पैरट का नाम तक नहीं सुना था। नॉट मैनी पीपल हैव, और ना तो कुछ ज़्यादा लोगों को इस बारे में पता होता है। वॉट डज इट डू, शी आस्ट। अब उसकी बीवी ने कहा, सारा ने कहा कि ये कराटे पैरट्स करेगा क्या। आगे से शॉपकीपर ने जवाब दिया, कराटे एक्सप्लेन द असिस्टेंट हैज ही वॉज ऑब्वियसली नॉट अ मैन ऑफ मैनी वर्ड्स। अब उसने कहा, उसने अपना, जब सारा ने उसको सवाल पूछा ये करेगा क्या, तो उसने अपने एक छोटा सा फिक्रे में जवाब दिया, कराटे करेगा ये तो, ठीक है कराटे। क्योंकि वो एक ऐसा शॉपकीपर था जो जिसको जो बड़े बड़े तमीज़ें नहीं बांधता था, बल्कि वो छोटे से अल्फाज में अपने बात कंप्लीट कर देता था। एनी वे द असिस्टेंट सेड ही विल डिमॉन्स्ट्रेट वट द पैरट कुड डू। अब उसने कहा, असिस्टेंट ने कहा, बहरहाल आपको ये जानना चाहिए कि क्या क्या कर सकता है। ही प्लेस्ड एन ओल्ड चेयर इन द स्पेस इन द मिडल ऑफ द शॉप। अब उसने एक चेयर रखी, पुरानी सी चेयर रखी शॉप के दरमियान में, दुकान के दरमियान में। देन ही बॉट द केज पैरट टू माई वाइफ एंड प्लेस द केज ऑन द सर्विस काउंटर। सर्विस काउंटर का मतलब होता है वो काउंटर, वो एक ऐसी जगह जहाँ जो शॉपकीपर और जो सामान लेने आया होता है उसके दरमियान जो टेबल होती है उसको जो हम लोग क्या कहते हैं, काउंटर टेबल कहते हैं। अब उसने फिर एक पिंजरे में कैद एक तोते को को काउंटर टेबल पे रखा। देन इन द मिडल ऑफ द शॉप देन ही बॉट द केज पैरट टू माई वाइफ एंड प्लेस द केज ऑन द काउंटर टेबल। ही ओपन द डोर ऑफ द केज एंड द पैरट एम्बल्ड आउट। उसके बाद फिर उसने उसको तोते को केज से निकाला, उस पिंजरे से निकाल के खड़ा किया। द मैन स्ट्रेच्ड आउट हिज आर्म, और फिर उसने जो शॉपकीपर था उसने उसके जो तोते के जो आर्म है ना उसको थोड़ा सा स्ट्रेच किया, एंड द पैरट क्लाइम्ब ऑन टू हिज स्लीव। और फिर जो पैरट वो उछल के उसके कंधों स्लीव्स पे आके बैठ गया। ही देन सेड इन अ लाउड वॉइस, पैरट कराटे चेयर। उसने फिर दुकानदार ने ऊंची सी आवाज में कहा पैरट को, पैरट कराटे चेयर, यानी कि वो देखो उस पे उस इस चेयर पे खड़े होकर कराटे करो। द पैरट इमीडिएटली फ्लू इनटू द एयर एंड बिगन टू अटैक द चेयर। और फिर पैरट जो था, जो तोता था, वो फौरन के फौरन हवा में उछलते हुए चेयर के ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया। इट्स स्वैग्ड एंड फ्लूटेड अप एंड डाउन, वो ऊपर नीचे फ्लिंगिंग इट्स विंग एंड विद ग्रेट विगर, और अपने अपने परों को फड़फड़ाते हुए काफ़ी ताकत के साथ ये कराटे करना शुरू कर दिया। इन द मैटर ऑफ सेकेंड द चेयर हैड बिकम रिड्यूस टू द पाइल ऑफ शैटर्ड पीसेज ऑफ वुड, और कुछ ही देर के अंदर जो चेयर थी वो हिस्सों में बटना शुरू हो गई। इट्स वर्क डन, और फिर यूं करके पैरट का जो काम था, उस तोते का जो काम था वो हो गया था, यानी कि उसने अपने कराटे दिखा दिए थे। द पैरट फ्लू बैक अक्रॉस द शॉप एंड सोप्ड डाउन ऑन टू द असिस्टेंट शोल्डर, और जब उसने वो सारा काम कर दिया तो उसके बाद पैरट जो है वो वापस अपने असिस्टेंट के यानी कि शॉपकीपर के शोल्डर पे आके बैठ गया। ही स्टूड देयर लुकिंग वेरी प्लीज्ड विद हिमसेल्फ, और वो जो पैरट था वो ये दिखा रहा था कि वो अपने असिस्टेंट के साथ कितना मानूस हो चुका है। माई वाइफ ऑन द अदर हैंड स्टूड विद हर माउथ ओपन, और अब जो मेरी वाइफ थी वो काफ़ी हैरान हो चुकी थी। शी वॉज लॉस्ट फॉर वर्ड्स, अब उसके पास कोई अल्फाज नहीं रहे थे कि वो उस पैरट की, उस तोते की तारीफ किस तरह से करें। नेवर इन ऑल हर ईयर्स हैड शी सीन सच अ साइट, और ना तो आज से पहले उसने कभी इस तरह के तोते देखे थे। डन शी एक्सक्लेम, उसने फिर उसने कहा कि डन मैं इसको लूंगी। शी पेड द मैन एंड टुक द बर्ड होम, उसने पैसे दिए तोते के और उसको उस बर्ड को वो घर उठा लाई। नीडलेस टू से शी वॉज क्वाइट एक्साइटेड टू हर न्यू परचेज, अब मैं
मेरे पास कोई अल्फाज ही नहीं थे कुछ बोलने को, और वो काफ़ी एक्साइटेड नज़र आ रही थी कि उसने एक नया बर्ड परचेज किया है। एज सुन एज शी गॉट होम शी सर्च दो ऑल द कबर्ड्स इन द हाउस एंड टुक फ्रॉम दैम ओल्ड बॉक्सेस क्रॉकरी एंड एनी अदर यूजलेस बट स्टोर आइटम शी कुड फाइंड। अब वो घर आती है, घर लेकर आती है, और फिर वो घर में से सारी वो चीज़ें निकालती है, गत्ते शत्ते जितनी भी क्रॉकरी श्रॉकरी जितना भी वेस्ट आइटम था जो कि उसने संभाल के रखा हुआ था, वो सारे के सारे उस पैरेंट के आगे लाके खड़ा कर देती है। शी स्पेंड एन आवर और सो अलाउंग द पैरेंट टू प्रैक्टिसाइज हर स्किल। वो घंटा ढूंढने में लगाती है और फिर पैरेंट के आगे ला के रख देती है, फिर पैरेंट को कहती है कि सलाहियतों को देखने के देखती है उस जैसे जैसे पैरेट को कहती है पैरेट कराटे बोर्ड, ठीक है, सारा कुछ सारा सारा प्रैक्ट उसको दिखा देख देख रही होती है कि इसके अंदर क्या क्या इसके अंदर किस तरह की स्किल्स मौजूद हैं, किस तरह की सलाहियतें मौजूद हैं। द पेयर ऑफ देम हैड अ स्मैश टाइम शी वुड शाउट पैरेट कराटे लार्ज बॉक्स। अब वो उस तरह से करते हैं, वो पैरेट को कहती होती है पैरेट कराटे लार्ज बॉक्स, यानी कि उस बड़े से डब्बे के ऊपर कराटे करो। एंड द पैरेट वुड स्वूप डाउन एंड डिस्ट्रॉय द बैग्स विद अ फ्यू हैवी ब्लोज। और फिर पैरेट उसके ऊपर कराटे करते करते उसको बॉक्स को तोड़ देता होता है। देन शी वुड ऑर्डर टू डिस्ट्रॉय समथिंग एल्स, और फिर यूं करके वो किसी और चीज़ को ख़त्म करने को कहती। द पैरेट अकॉर्डिंग टू देयर टू हर डिड नॉट टायर ऑफ हिज एक्टिविटी। और पैरट को आदत हो चुकी थी कराटे करने की, जिसके वजह से वो थक भी नहीं रहा था अपनी हरकतें करने करते करते। एंड दैट माई फ्रेंड सेड समीर, और ये थी कहानी फिनिशिंग ऑफ हिज एक्सप्रेसो अपनी। और अब यहाँ तक जब कहानी ख़त्म करता है तो उसकी कॉफ़ी भी ख़त्म हो जाती है। इज़ हाउ आई केम टू ब्रेक माई फूड। और ये वो कहा फिर वो अपने दोस्तों को कहता है ये वो कहानी है जिस ये ऐसी कहानी थी जिसके थ्रू मैंने अपना जिसकी वजह से मैंने अपना ये पैर तुड़वा लिया। वट डू यू मीन आस्क बाबर। बाबर ने ये यहाँ तक कहानी सुनने के बाद कहा तुम्हारे कहने का मतलब क्या है। येस वट डू यू मीन इकोड आदिल। आदिल ने भी फिर समीर से कहा कि ये कैसी कहानी है, क्या तुमने तो आधी सुनाई है। द पे ऑफ देम हैड नॉट अटर्ड अ वर्ड थ्रू आउट द स्टोरी। अब ये जो तुमने बताई है ये बाकी स्टोरी के साथ कैसे मैच कर रही है, ये तुम्हारा पैर कैसे टूटा। दे हैड फाउंड टू इनक्रेडिबली। अब उन्होंने काफ़ी तशवीश हो रही थी। यू हैव नॉट एक्सप्लेन एग्जैक्टली हाउ यू ब्रोक मी योर फूड। तुमने सही तरह से नहीं बताया, बाबा ने कहा तुमने सही तरह से नहीं बताया कि तुमने कैसे अपना पाँव तोड़वा। उनको दिलचस्पी हो रही थी ना उसकी बातों पर। ओह सेड समीर, समीर ने कहा यू सी आई टर्न होम एट 7 o'clock टू फाइंड माई वाइफ एंड द पैरट इन द सिटिंग रूम। अब मैं वो कहता है फिर समीर कहता है कि मैं 7 बजे घर पहुँचा हूँ तो मैंने देखता हूँ कि अपनी वाइफ को देखने के लिए मैं इधर उधर देखता हूँ तो मैं लिविंग जो सिटिंग रूम है उधर जाके मैं सोफे पर जब बैठ जाता हूँ। द पैरट वॉज वॉकिंग अलॉन्ग द बैक ऑफ द सोफ़ा, और जो तोता था वो सोफे के पीछे खुद अकेला चल रहा था। केयरलेसली पुलिंग एट सम लूज थ्रेड्स, और सोफे के अंदर सोफे में कुछ धागे निकले हुए थे उसको खींच रहा था। दिस वॉज अ लिटल अनॉइंग। वो मुझे काफ़ी मैं काफ़ी डिस्टर्ब हो रहा था, मुझे काफ़ी उलझन हो रही थी उसे, मुझे काफ़ी घिन आ रही थी। मैन आई इंक्वायर्ड अबाउट द क्रिएचर शी टोल्ड मी शी हैड बॉट इट एट द पेट शॉप। और जब मैंने उस पैरट को देखा तो पहले तो मैं सख्ते में गया, उसके बाद फिर मैंने बीबी से पूछा ये कहाँ से आया, तो उसने कहा मैंने एक पेट शॉप से बाय किया है। आई वॉज ट्रेज मुझे काफ़ी गुस्सा आया एंड इवन मोर ऑनलाइन, और मुझे काफ़ी उलझन भी हुई उससे। वैन शी टोल्ड मी हाउ मच इट वॉज कॉस्ट, और सबसे ज़्यादा मुझे गुस्सा तब आया और भी ज़्यादा मेरा गुस्सा चढ़ गया जब उसने बताया कि उसने इतना महंगा तोता लिया है। इट्स नॉट एन ऑर्डनरी पैरट डियर। और मैं उसके ऊपर जैसे बोलने लगा उसको मैं गुस्सा करने लगा तो उसने फ़ौरन इतनी चीज़ एक्सप्लेन स्वीटली इतने अच्छे तरीके से उसने मुझे बताया, इतने स्वीटली मुझे बताया कि ये कोई आम ताम तोता नहीं है। एंड देन प्राउडली डिक्लेयर्ड, और वो काफ़ी गरूर से बता रही थी इट इज़ अ कराटे पैरट, ये कराटे तोता है जो एक ऐसा तोता जो कि कराटे करता है। एंड इट्स द ओनली वन ऑफ इट्स काइंड इन द कंट्री, और ये वो वाहिद तोता है जो कि पूरे मुल्क में है और जो आज मैंने बाय कर लिया। कराटे पैरट आई क्राइड इन डिस्गस्ट एंड डिसबिलीव, और मैंने इतने गुस्से से चलाते हुए कहा कराटे पैरट कराटे पैरट कराटे माई फुट। और मैंने कल अब उसने उसको कहने का मतलब था कि पैरट कराटे इनके ऐसा तोता जो कराटे करता है मेरी जूती, वो उसको कहने का मतलब ये था कि उसको गुस्से में कह रहा था माई फुट इनके छोड़ो इसको ले जाओ इसको यहाँ से, ठीक है। लेकिन वो पैरट को तो पैरट के बारे में तो यही था ना पैरट कराटे माई फुट, यानी कि मेरे पाँव के ऊपर जाके कराटे करो। एंड द जेंटलमैन वॉज द लास्ट थिंग
आई सेट बिफोर द वाइल्ड बर्ड अटैक माई फुट। और जो वो कहता है फिर अपने दोस्तों को कि, और हाँ जवान दोस्तों ये वो आखिरी चीज़ थी, ये आखिरी वो अल्फाज थे जो कि मैंने कहे थे उस, और उस वर्ड कहने के बाद पैरट ने मेरे पाँव पे अटैक कर दिया था, जिसके नतीजा आज ये है कि मेरे पाँव टूट गया है, मेरे पाँव के ऊपर मोच आ गई, बहुत ज़्यादा मेरे पाँव तोड़ दिया उसने। तो ये था आज का लेक्चर और ये थी आज की स्टोरी। आई होप सो आपको समझ आ गई होगी। अगर आज का लेक्चर आपको समझ आ गया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जैसे मेरी आने वाली हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। मिलती हूँ किसी और वीडियो में, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।